अभी हम लोग करने लिया वोल्टास का 320 लीटर डीप फ्रिज। उस दिन 4-5 दिन पहले जो पैसा दिया था 490 जैसे पैसा था, तो उसमें पैसा 4-5 दिन हो गया, शुक्रवार को पैसा दिया हुआ था, तो पैसा जगह में ही है, कोई डाउन नहीं हुआ। 2 बार पाइप खुला ये क्या उसका हवा गया हुआ है, तो इसका पैसा ठीक ही दिखाया, कोई जगह लीकेज का ये नहीं मिला, कोई जगह ऑयल भी नहीं मिला, पैसा एग्जैक्ट दिखाया। तो अब इसको पैसा को एम्प्टी करेंगे, एम्प्टी करके डायर को रिप्लेस करके गैस रिफिलिंग करेंगे। डीप फ्रिज में कैसे गैस चार्जिंग हम लोग करते हैं उसी को दिखाएंगे। तो इसका हवा को अभी हम लोग जो यहाँ हाँ कैबलरी को काटो, जो इसका 400 पैसा दिया हुआ है 490, वो पैसा अभी कैबलरी से निकालेंगे। पैसा डाला हुआ है, तो वही पैसा से